हेलो हाय नमस्कार पुणी थे सुना फैमिली ब्लॉग यूट्यूब चैनल रे आपण मानकु स्वागत करुच्ची। आई होप आशा करुच्ची आपण माने समस्ते भलरे थिबे। आमे भी समस्ते भलरे अछु। तो आमे एबे जियो सहित बसिचु। तो आज दिन प्रबल वर्षा तो आमे कोडी भी जाई पारुनु। तो मु आपण मानकु बाहर दृश्य मु आपण मानकु देखै दउची। तो आपण मानकर गाँ रे केते वर्षा होची तो कमेंट रे निहाती जणाई देबे। तो गजपति जिले में प्रबल वर्षा होची। तो आपण माने निश्चय आपण मानकर क्लाइमेट रो जो वेदर रे आपण माने जानि पारुथिबे। तो एडा हूँ आम झील हाई कर दे हाई कर दे खाइचु ना खाइचु किसी खाइन बो किसी खाइबा देलानी कौन देला भात देला। सो गाइस आपनकर एरिया रे आपनकर डिस्ट्रिक्ट रे केते वर्षा होची ता निश्चित भाव रे कमेंट रे जणाई देबे। तो बाहर दृश्य मु आपण मानकु देखिया पई चाहूची। आम घर तो प्रबल पूरा वर्षा रे पानी भीतर को पळे आसिला। तो देखि पारथिबे मु आपण मानकु देखि दउची। तो कैमरा को मु रेकॉर्ड कर दउची। ये तो किछि रहला हमर गाँ रो दृश्य। तो देखि पारथिबे प्रबल वर्षा होची। चेपे वर्षा आइला लो पानी भीतर को पळेला जा से बाकेट आन जा पानी सब काट देबा। एटा मोबाइल पड़िला पैकेट रे पानी अच्छी कि पानी अच्छी इंत डालिया इंत डालिया सेपट ना एपट पानी अच्छे एपट पानी अच्छे एपट पानी अच्छे ठीक सहीटा सब आज दिनटा एत वर्षा प्रबल वर्षा माने किसी कही हेनी। तो मुझे कौन आ कोई प्रबल वर्षा आज कौटी भी जाई होनी। तो घरे आम समस्ते अच्छु घरे फैमिली। तो मोर वाइफ ही घरे अच्छा। तो आज किसी काम थिला घरे घरे। तो घर काम सरला आम पूरा रेस्ट नहीं आज दिनटा पूरा गाधेला शोलु। तो एबे आम उठिले तो प्रबल वर्षा। तो ऑडियंस मानू कि जनवाई आम ट्राए करूँ। तो से ब्लॉग टी मुझे देखई दूसरी। तो निश्चय आपण मानकर गाँव में प्रबल वर्षा हो। तो आई होप कमेंट कर जनईदेवे। गाँव भी दृश्य मुझे देखा चाहूँगी। तो यहाँ हूँ आम गाँ। एते परिमाण वर्षा प्रबल किसी कह अन्य प्रबल वर्षा। तो जी आमर सब जगह उठे पानी पिंगुचे। मौसम टा पूरा खराब हो देखी पारे। तो प्रबल माने कुहुड़ी सब टाइप कुहुड़ी ना वर्षा किसी जना पड़ूनी। तो प्रबल पवन हो पवन सहित वर्षा। तो बहुत सारा एमती आमर 2 दिन है प्रबल वर्षा। तो केवे कमी किसी जना पड़ूनी। सेपट आम रहा सब चारिआडे मका बाड़ कौटी भी गैप्स ना। जो जगह गैप्स टी देखी से जगह टिके गाई चरवाई टे जगह मिलूँ ना सब जगह चारिआडे देख से रही आमर मका बाड़ से आरंभ कर केवल आमर नुह समस्त गाँव समस्त मिसिकी एपटे सब बाड़ रही। तो मुझे देखई देवाई चाहूँगी। तो यहाँ हूँ आमर छात उपरको आसला मुझे देखई दूसरी। सो गाइस 3D रे मुझे देखई देइतिली गाँव दृश्य। आमर लुहागुड़ी ए रास्ता दे आमे जाऊ। तो देखो गाँ को एंट्री कला मात्रे पूरा मका बाड़। तो यू आरंभ करी तो एमती गला देखो पूरा 3D रे मुझे देखापी ट्राए करुँची। तो एपट रहा एमती एमती आसला। हाँ सॉरी एपटे भी सबुति काली मका बाड़ देखी पारे जे मौलपदा मौल तो गछ कम मौलपदा मौल गछ तो कम किंतु प्रबल मका मका। तो सहीटा हूँ आमर बैगण बाड़।
तो से दिन ब्लॉग रे देखि पारुथिले। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted. सो गाइस वीडियो आपको पसंद आसो जदि वीडियो पसंद आसती ताले निश्चय गोटे लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को केवे भी भूलियानी। तो आज अपडेट थिला आमर गाँव में प्रबल वर्षा थिला। तो आई होप आपको ये वीडियो को पसंद आसो। तो निश्चय कमेंट बॉक्स रे निहाती जनईदेवे। तो आगामी नेक्स्ट वीडियो रे कौन कौ टाइप ब्लॉग आपने देखापी पाँच तो निश्चय कमेंट कर जन दिंतु। ता अनुसार मुझे ब्लॉग आने ट्राई करी। तो आज नेक्स्ट वीडियो देखा बाय।